एक प्रासरार जंगल में एक ऐसा हाथी रहता था जिसे अपनी जिंदगी का हर लम्हा याद था। वो हर आवाज, हर खुशबू और हर चेहरा कभी नहीं भूलता था। फिर एक दिन जंगल आग में जलने लगा। तब राजब को एक पुरानी नदी याद आई जो शायद सबकी जान बचा सकती थी। इस दिन सब ने जान लिया कि बाज यादें सिर्फ कहानियां नहीं होते बल्कि जिंदगी बचा लेती हैं।